और अमरावती ज़िले में तीनों लोगों ने अपना अपना शक्ति प्रदर्शन किया जहाँ हमने देखा है कि बीजेपी की तरफ से दिग्गज नेता अमरावती में देश में जो दो दिग्गज नेता है एक नरेंद्र मोदी अमित शाह उसमें से अमित शाह अमरावती में थे और इधर कांग्रेस के सर्वोच्च सबसे बड़े नेता राहुल गांधी उसके बावजूद आपने उसी दिन अपना शक्ति प्रदर्शन कहा बेहतर रहा आपका वोटर्स पे ये दो बड़े नेता और आप एक स्थानीय लोकल नेता होते किस प्रकार फर्क डालेंगे आप इस पर देखो एक तो बड़ा नेता आने के कारण आकर्षण भी होता है और ऐसा आकर्षण कुछ हुआ देखा दिखाई दिया गया नहीं हम स्थानिक नेता होने के बावजूद आपने देखा होगा कि हमने जो रैली निकाली उसमें जो जोश ना और होश भी था वो इतने दिल से थे लोग बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि भाई यही चुनाव लड़ रहे हैं दोनों भी सभा में ये बहुत बड़ा फर्क है कांग्रेस का रहे तुम बीजेपी का दोनों भी देखो इतना बड़ा नेता होने के बावजूद भी जो उत्साह होना था वो दोनों भी सभा में देखा नहीं अभी अचलपुर में जो कांग्रेस की सभा हुई वह एम के लोग थे कुछ अकोला के भी थे बाहर के जिले के भी थे और हमारे जो रैली में थे वो प्रॉपर होटर थे मतदार थे जो ये कि एक मतदार सौ सौ के बरोबर था ऐसे लोग हमारे इसमें खुद होकर खुद पैसे खर्चा करके टू व्हीलर से लोग आए थे वही तुम शाहजी की अगर सभा देखेंगे तो वहाँ महिला ही ज़्यादा थी ये।, ये तुम थोड़ा गौर करो इस पर कि वहाँ महिला ज़्यादा थी और वो ज़्यादातर बचत गट के इसमें और कोई अलग हेतु से आए थे और तो बहुत सारा महिला ने यह भी बताया कि मुझे तीन सौ रुपये मिले तो ये भीड़ और हमारी भीड़ और कांग्रेस के भीड़ में बहुत फर्क है ये जो है ये जो आए हैं ये खुद चुनाव लड़ रहे इस इस तरह से आए थे और आज मैं बहुत खुद पर गर्व महसूस करता हूँ कि हमारे पास दिल्ली मुंबई हमारे स्टेज पे कोई दिल्ली का नहीं मुंबई का नहीं दिल्ली का बाहर का भी नेता नहीं सब यही अमरावती के नेता वहाँ थे हर धर्म के हर समाज के तो हमारे लिए अमरावती वालों के लिए बहुत गर्व की बात है अगर राष्ट्रीय नेता होने के बावजूद भी अगर अमरावती का नेता उभर कर आता है तो शान आन बान शान तो कर वालों की बढ़ जाती है तो, तो यही तो देखना है कि एक तरफ राष्ट्रीय नेताओं को टक्कर देने की ताकत अमरावती कर अगर रखते हैं तो क्यों ना उनके साथ खड़े हो राष्ट्रीय लोग आके कुछ लालच प्रलोभन देखे जाते इस लालच का प्रलोभन का क्या लास्ट डे में अंतिम समय में फर्क पड़ता है जैसे आज बता रहे हैं कि लोग कत्ल की रात बोलते सारे रात पैसा बटेगा बटेगा भी और सारा प्रशासन भी देखेगा तो क्या इन चीज़ों का वोटर्स पर तो फर्क पड़ेगा पैसे बांटने वाला कोई ईमानदारी से कमाता नहीं बेमानी का नहीं रही तो मेरे को लगता है मतदाताओं ने ईमानदारी के साथ व्यवहार करने की जरूरत नहीं है बेमानी के साथ बेमानी की तरह रहो पैसा वाले अगर पैसा लेकर चुनाव जीतने चाहते तो ये बहुत बड़ा लोकतंत्र का खून है और हम उस खून के भागीदार ना बने आपकी किससे लगती स्पर्धा किससे होगी बीजेपी से है या कांग्रेस से है मुझे लगता है बीजेपी तो बहुत पीछे चली गई है आ, आपको पता है कि गुड़े जब खड़े थे और मैं खड़ा था तो गुड़े फर्स्ट में आया था और मैं पाँच सात हज़ार से होटो से गिरा था और सेकंड पे मैं था और थर्ड में रासू जी गवई थे अब गुड़े भी खासदार थे खुद होकर और उनका भी अपना बैकग्राउंड था तो भी मैंने टाइम पर बहुत कम समय पर मैंने जीत के पास में गया था अभी व्यवस्था क्या है गुड़े फर्स्ट सेकंड में थर्ड रासू जी गवई और तो रमी रफीक सेठ ने सर बेकार किए थे रफीक रफीक सेठ अभी आपके साथ है। हमारे साथ है। है। हमारे उस टाइम बीस परसेंट मुस्लिम के मुझे मिल जाते थे तो मैं अच्छे वोटों से जीत जाता था रासू जी का भी तीसरे नंबर पे थे तीस हजार से जी। उसी तरह ये चुनाव है ये माहौल की खत्म हो गई जी माहौल तो हमने सबसे ज्यादा निर्माण किया है तो गुड़े के जगह नवनीत चिराना है सेकंड मैं जहाँ था वहाँ दिनेश है स्थिति है भी? हाँ बड़वंत वानखड़े के जगह रासू जी कवी है वानखड़े और रासू जी में बहुत फर्क है क्योंकि रासू जी का एक स्वतंत्र व्यक्ति मत्व था अंतन ताकतवर ये नहीं है बड़वंत तो ये और पीछे जाएगा और सेकंड पे जो मैं हूँ उसमें अगर आज मुस्लिम लोगों का निर्णय अगर मजबूती से हुआ तो मैं बोलता हूँ दिनेश को कोई हरा नहीं सकता यह स्थिति में चुनाव राष्ट्रीय स्तर के नेता ने। यहाँ पर आए और कहा जा रहा है कई सारे कुछ ना कुछ कान मंत्र देखे गए ऐसी भी चर्चाएं हो रही है इस पर क्या कहेंगे आप एक नाथ शिंदे है, एक नाथ शिंदे के आप काफी करीब भी माने जाते हैं एक नाथी नाम से मैत्री खूब घनिष्ठा है जिगरबाजवामी देने आणि पक्ष जरी वेगळे असले तरी आखरी वैचारिक आमची जे बांधिलकी आहे त्यांच्यासोबत त्यांच्या सेवा कार्याला आम्ही सोबत आहोत बाकीचा विषय जरी नसला तर मी सेवा कार्यासोबत आहे त्याच्यामुळं आमची मैत्री कायम राहील तुमच्या दोन मतदारसंघामध्ये आमदार आहेत एक तुमचा स्वतः आणि एक राजकुमार पटेलचा याच्या व्यतिरिक्त तुम्हाला असं वाटते की कोणता तालुका कोणता मतदारसंघ हा तुमच्यासाठी निर्णायक ठरेल किंवा तिथून जास्त तुम्हाला लीड भेटणार कर्जापूर अंजनगाव आम्ही खूप चांगल्या पद्धतीत राहू अच्छरपूर आणि मेळघाट पण आणि सोबत दिवसामध्ये सुद्धा आम्ही खूप चांगली प्रगती केलेली आहे व्यवस्थित अमरावतीतसुद्धा आमच्यासोबत जे काही नेतृत्व तिथं आहे मजबूत ते आमच्यासोबत आहे मजबूतीनं आहे अमरावतीमध्ये नाव मी सांगणार नाही पण ते मजबूतीनं आहे आणि त्यांची आणि दिनेशभर आमची ताकद पण सुद्धा आम्ही आघाडी घेऊ मध्ये तुषार भारती यांनी खुलं सांगितलं की मी तुमच्यासोबत मदत करून तुमच्यासोबत राहील आता तिथे सुद्धा आम्ही मजबूत राहू आतापर्यंत आपल्याला काही समाजांचा यांचा सुद्धा हे झाला आहे पाठिंबा दिलेला आहे कित्येक समाजांनी मला वाटतं समाजाचा पाठिंबा आहे त्याचा आम्ही आदरच करतो पण उद्या निवडणुकीमध्ये मी असं म्हटलं का जातीचा धर्माचा आहे म्हणून ही मला मत मारू नका शेतकरी शेतमजूर ही निवडणूक लढवायची आहे आणि ही परीक्षा आहे तुमची आहे आणि माझी पण आहे शेतकऱ्याची मजुराची आणि आमचे कष्टकरी कामकरी लोक आहे ज्यांचा उद्याचा दिवस कसा निघाल याच्यासाठी आपण निवडणूक लढतो आहे आणि मग या लोकांनी जाती धर्माच्या पलीकडे जाऊन एकत्र होता येईल का मुद्दे महत्त्वाचे आहे का धर्मजातीची लढाई महत्त्वाची आहे हे खरं तर आता निश्चित करण्याची वेळ आली आहे आम्ही प्रचंड कष्ट केले मेहनत केली आणि शेतकऱ्यासाठी लढण्याचा जेवढा जेव्हा प्रयत्न केला तेवढं तेवढं आम्ही केलेलंच आहे पण आता लोक आम्हाला कधी कधी असं म्हणतात का शेतकरीवर जेव्हा आघात होते उलटे शासन निर्णय होतात तेव्हा लोक आम्हाला विचारते कुठं गेला बच्चू करू आता का शेतकऱ्यासाठी बोलत नाही आत्ता मी त्या शेतकऱ्यांना विचारतोय कुठे केले ते शेतकरी ते जातीधर्मातच राहील का शेतकरी म्हणून मत मारण त्यांच्यासाठी हे परीक्षा आहे आम्ही शेतकऱ्याचे आंदोलन कायम करत राहावो शेतकऱ्याचा आवाज कायम उठत राहावं असं जर तुम्हाला वाटत असेल शेतकरी शेतमजुराचं तर तुम्ही सोबत राहिले पाहिजे जाती धर्म आणि पक्षाचे झेंडे सोडून ही आता वेळ आहे तुम्ही जर आम्हाला मदत केली तर शेतकऱ्याचाच आवाज मोठं करू प्रामाणिकपणे त्याच्यासाठी लढू कुठल्याही पक्षात जाऊ नये धर्म आणि जातीचं राजकारण आयुष्यात करणार नाही आणि शेतकरी शेतमजुरासाठी अतिशय मजबूतीनं जीव तर गेला तरी बेद तर आम्ही उभं राहिल्याशिवाय राहणार नाही आता परीक्षा तुमची आहे तुम्ही आमच्यासोबत राहावं अशीच विनंती आहे